जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं बड़े ही बेहतरीन ज़बरदस्त, जिसका मॉडल है M16। पहले भी बहुत लोगों ने आपको दिखाए हैं, बहुत अच्छी चीज़ वीडियो बनाई है लोगों ने, पर मैं इसमें मुख्तलिफ लाना चाहता हूँ कि इसमें इसकी बैटरी टाइमिंग बहुत आला किस्म की है और इसे कम से कम आपने लगाना है आधा घंटा या घंटा। इससे ज़्यादा अगर लगाएंगे तो ये ख़राब हो जाएगी। इसकी बैटरी जो है वो ख़राब हो जाती है, इसलिए हमें एहतियात करनी चाहिए कि हम इसे कम से कम आधा घंटा या घंटा, इससे ज़्यादा ना लगाएं। इसमें आपकी खिदमत इससे हाजिर है कि ये बहुत अच्छी चीज़ है, आला क्वालिटी की चीज़ है, बहुत ही अच्छी शेप इन्होंने बनाई है। इसमें मुख्तलिफ़ कलर्स हैं, पर मैं आपको ये दिखा रहा हूँ तो बहुत ही कमाल की हैंड फ्री है, आला क्वालिटी की कॉल करवाती है, साफ़ सुथरा रिज़ल्ट इसका। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें और अच्छे कमेंट्स करें। शुक्रिया।